इट्स 27 दिसंबर। सुबह के बज रहे हैं 8 और आज है मेरी ट्रेन लखनऊ के लिए। तो आज तकरीबन 8 साल के बाद मैं करने जा रहा हूँ अपना सफ़र ट्रेन से, और अपना सामान लेके मैं आ गया हूँ रामपुर रेलवे स्टेशन। कई सालों से मैं यहाँ पे सिर्फ लोगों को पिक एंड ड्रॉप करने आया हूँ। आज कई साल के बाद मैं खुद एक ट्रेन में सफ़र करने जा रहा हूँ। और ये रामपुर स्टेशन का नया नवेला ओवर ब्रिज। और हमेशा की तरह आज भी ट्रेन लेट ही है। और अब करना है थोड़ा इंतज़ार। एंड फाइनली आफ्टर वेटिंग फॉर ऑलमोस्ट हाफ एन आवर आवर ट्रेन हैज़ अराइव्ड। और सामान जगह पे रख के और ख़ुद भी जगह पे बैठ के सफ़र की हो गई शुरुआत। और फिर मुझे हुआ सब कुछ मिलने के बाद कुछ ना मिलने का एहसास। मुझे विंडो सीट तो मिली थी, लेकिन मेरे पास विंडो नहीं थी। लेकिन अच्छा ये हुई कि मुझे अपना पर्सनल चार्जिंग सॉकेट मिल गया था। और पता नहीं क्यों ये बच्चा मुझे देख देख के इतना खुश हो रहा था, और मेरा भी इसके साथ खेलकर वक्त गुजर रहा था और सफ़र छोटा लगने लगा था। और कोहरे की वजह से ट्रेन भी काफ़ी हल्के चल रही थी। और फिर घंटों के बाद हल्के ट्रेन लखनऊ रेलवे स्टेशन पर जाके खड़ी हो रही थी। और फिर वक्त आया ट्रेन से उतरने का। और भीड़ तो कुछ और ही थी यहाँ पे। और फिर बाहर आकर मैंने काफ़ी देर वेट करा कि मैं ओला बुक कर लूँ, लेकिन वहाँ पे काफ़ी देर लग रही थी ओला ड्राइवर को आने में। तो फिर मैंने एंड में ऑटो ही कर ली। और मैं लखनऊ काफ़ी सालों के बाद आया हूँ, तो मुझे यहाँ बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ की सड़कें, यहाँ की इमारतें मुझे वाकई में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती आई हैं हमेशा से। और बहुत ही सुकून मिलता है यहाँ पे आके, क्योंकि मैं भी रामपुर से हूँ, नवाबों का शहर, और ये भी नवाबों का ही शहर है। और अब ऑटो से उतरकर हम जल्दी घर की तरफ। And look who is waiting for me. It's Max. Now he's trying to find something of his interest in my bag, but unfortunately I'm not having anything of his interest in my bag. And the journey ended. और पूरे दिन की थकान के बाद I am ending the vlog here, but stay tuned and हम इस vlog को continue करेंगे part 2 में. Till then, take care. Bye bye.